हेलो एवरीवन, आज आया है मेरा अमेज़ॉन का पार्सल जो कि बहुत दिनों से आने वाला था, बट वो किसी वजह से जो डिलीवरी है वो थोड़ी सी लेट हो गई। तो फाइनली आज मुझे रिसीव हुआ है। मैं अभी आपको खोल के दिखाती हूँ कि इसके अंदर क्या है। इसके अंदर है मेरी वाटर बॉटल। हाँ, तो मैंने एक अमेज़ॉन से जो है वाटर बॉटल मंगाई है। ये जो है इसमें 2 लीटर पानी आएगा और ये इसमें सिपर भी है और इसमें स्ट्रॉ भी है। और ये मैंने इसलिए मंगाई है क्योंकि मुझे 3 से 4 लीटर बल्कि मैं 5 लीटर तक पानी पीती हूँ डेली, तो वो मुझे ग्लास से पीना थोड़ा टफ़ हो जाता है। तो ये बॉटल, क्योंकि इसमें टाइमिंग वगैरह भी दी हुई है, तो ये बहुत अच्छा ऑप्शन है। आप भी परचेज़ कर सकते हैं। बाय बाय।